हर महादेव दोस्तों। चलिए एक नई वीडियो में स्वागत है आप लोगों की। तो आज हम बात करने वाले हैं पुराने से पुराने खांसी और दमा जैसे बीमारियों में यूज़ किया जाता है वो जड़ी बूटी। तो वीडियो में बने रहिएगा। तो दोस्तों, आपके परिवार में अगर किसी को पुराने से पुराने खांसी हो और दमा जैसे बीमारी हो तो उसमें ये बहुत कारगर होता है। तो ये घरेलू उपचार ज़रूर देखें और देखिए इस पौधे को। हिंदी में इसको भटकटैया, कंठकारी या कटेरी बोलते हैं। इंग्लिश में इसको येलो ब्रीड नाइट सेट के नाम से जाना जाता है। विज्ञान के भाषा में इसे सोलेनम जैथोकार्पम के नाम से जाना जाता है। तो इस टाइप का है दिखने में कुछ। तो ये वाला है वो। इसके पूरे शरीर में तीखे कांटे होते हैं और इसके फल भी तरबूज टाइप का रहता है। दिखाता हूँ आप लोगों को। ये दो तरह का पौधा होता है। एक थोड़ा सा दूसरा टाइप का रहता है, वो भी दिखा देता हूँ आप लोगों को। तो पहचान करने में थोड़ा सा इसमें कंफ्यूजन होगा। तो इसमें जो फूल लगा हुआ पर्पल कलर का, उससे पहचान कर सकते हैं। तो ये है इसका पहचान, इसी से आप पहचान कर सकते हैं। इस टाइप का दिखता है, सावधानी से देखिए। इसमें कांटे होते हैं। ये पीला टाइप का फूल ऊपर का हिस्सा होता है और ये बैंगनी टाइप का होता है, ये पर्पल कलर का। ये इसमें ये देखिए, इसका ये जो फल लगा हुआ है, ये जो फल है ये तरबूज टाइप का डिजाइन बना हुआ दिख रहा होगा आप लोगों को, ये हरा हरा सा। तो इसी को खाया जाता है। जिस तरह आलू के भुर्जी पतले पतले काटे जाते हैं और फिर फ्राई किया जाता है, उसी तरह इसको भी पतले पतले काटे जाते हैं और फिर तेल में फ्राई किया जाता है और फिर इसको खाया जाता है। उसके बाद सुबह शाम सुबह शाम 3 से 4 दिन तक इसको लेना पड़ता है, खाना पड़ता है ऐसे करके। खाने में थोड़ा सा कुछ अजीब टाइप का लगेगा, थोड़ा सा कड़वी टाइप का, लेकिन खांसी सही कर देगा। पुराने से पुराने खांसी। क्षेत्रीय भाषा में इसको क्या बोलते हैं आपके तरफ, वो कमेंट करके बताइएगा आप लोग। और अच्छा लगा होगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। ये जो फल लगा हुआ ना, ये बहुत कारगर होता है। ये पकने पे पीला हो जाता है, और जो पीला जो हो जाता है ना, वो थोड़ा और ज़्यादा कारगर होता है। ये दिखने में बिल्कुल तरबूज के डिज़ाइन जैसा दिख रहा होगा। ये छोटा सा फल है इसका। इसमें पूरे कंटीले टाइप का, इसलिए हम नहीं छू रहे हैं इसको सही से। और बात करते हैं इसके फूल के। देखिए, देखने में कुछ इस टाइप का है। ये पर्पल कलर का है नीचे का हिस्सा, और ऊपर का हिस्सा ये येलो है, पीला कलर का। इसको पहचान करना भी थोड़ा सा कन्फ्यूज़न कर देगा। ये जो पौधा दिख रहा है, ये कंटीले टाइप का दो तरह का पौधा है। तो उसमें थोड़ा सा एक और दूसरा कौन है, वो वाला भी दिखा देता हूँ आप लोगों को। दूसरा ये वाला पौधा है, ये देखिए, ये भी कटीला टाइप का है। ये भी कांटीला टाइप का है। ये पर इसका जो फूल है वो वाइट कलर का होता है। नीचे का हिस्सा इसमें वाइट कलर का, ऊपर का हिस्सा जो है ये येलो है। इसमें भी येलो है, देखिए, इसमें भी येलो है ऊपर का हिस्सा। तो ये वाला जो है, ये पर्पल कलर वाला, ये है असली। और ये जो है, ये वाइट कलर वाला, ये असली नहीं है। तो यहाँ पर कन्फ्यूज़न होगा, बहुत सावधानी से इसको पहचान करना होगा। और इसके जड़ भी है, तो जड़ भी बहुत काम का चीज़ है इसका। जब बिच्छू काटता है ना, तो इसको पीस के लगाया जाता है जहाँ पर बिच्छू काटता है, वो ये वाला हिस्सा इतना, ये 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 हिस्सा है कटीला टाइप का, लेकिन ये कारगर बहुत है। तो दोनों ही आप लोगों को दिखा दिया हमने। तो
पहचान अगर करेंगे तो इसको चुनना है, ये पर्पल कलर वाले को चुनना है। इसमें ये देखिए, ये फल लगा हुआ है एक, इसमें फल नहीं लगा हुआ लगता है, लेकिन इसका थोड़ा दूसरा टाइप का रहता है फल। तो ये वाला है फल, इसका दिखने में कुछ लाल लाल सा दिख रहा होगा आप लोगों को। ये देखिए, ये कुछ ऐसा है दिखने में, इस टाइप का। ये दिखने में काफ़ी खूबसूरत लग रहा है, लाल लाल सा, पर है ये कांटेदार पौधा। ये देखिए, इसके कांटे भी मजबूत है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइएगा, और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और भी वीडियो मिलेगा इस चैनल पे।